हाँ, आपका नाम बोलिए। मेरा नाम दिवाकर गुप्ता है। दिवाकर गुप्ता। अच्छा। बताइए आपका प्रॉब्लम क्या था और क्या लिए केवा का प्रोडक्ट्स आप? प्रॉब्लम था कि मेरी लड़की है सोदपुर में पानीहट्टी अच्छा। रहती है, वहाँ पर उनका हम शादी किए हैं। हाँ। खांसी होता था उसको बराबर। अच्छा। तो केवा कंपनी का हम्म। ये आपका कफ सिरप यहाँ से ले करके हम उनके घर पहुँचाएँ। कहाँ से लिए केवा का कफ सिरप? श्रुति हर्बल सेंटर। श्रुति हर्बल सेंटर से। हाँ। हाँ, अच्छा। अपने लड़की को दिए। हम्म। वहाँ से हमको फ़ोन में खबर मिला हम्म। कि पापा से हम 2 ठेपी खाए, हमको आराम हो गया। अच्छा। हाँ, हम्म। तो एक ही दिन में? हाँ, एक ही दिन में। अरे वाह। तो हम बोले एक वाह, काम वेरी करो। गुड। हाँ, तो उसको खाते रहो, अगर कम पड़े तो और हाँ। यहाँ से हाँ, हम भेज देंगे। भेज देंगे। हाँ, हाँ, लेकिन खैर भेजने की जरूरत नहीं, एक ही हाँ, फाइल हाँ, में एक ठीक ही हो फाइल। जाएगा। हाँ, हम तो सुन के अवाक हो रहे रिजल्ट कि एक डब्बा, एक छिपी, 2 छिपी खाया और सुबह ही रिजल्ट आ गया। अच्छा है। तो ये घर घर लोगों को पहुंचाइए, लोगों को बताइए कीवा का प्रोडक्ट काम का चीज है। ठीक है हम। जितना लोगों हाँ, को बताएंगे उतना मार्केट कीवा का बढ़ेगा। कीवा का मार्केट बढ़ेगा तो आपका इनकम भी बढ़ेगा। थैंक यू वेरी मच।